गिलोय का ये पौधा है छोटा सा। हम ये गिलोय काट कर इसका हम चाय बनाते हैं। ये देखिए गिलोय का डार जो होती है, मोटी मोटी डार, वही उसी का चाय बनता है। ये शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए हमने लगा रखा है, ये मोटे मोटे डंडी हो गए हैं, इसी का चाय बनाते हैं। चलिए, ये है गिलोय की डाल। हम इसका छोटा छोटा टुकड़ा काट लेते हैं चाकू से। काट कर इसको आप टुकड़ा काट के, या आप इसको कूट लीजिए, या और इसको 2-3 भाग कर लीजिए बीच से काट कर। और इसमें डालने के लिए और क्या क्या चाहिए हम बताते हैं। अदरक, तुलसी, एक कटा हुआ गिलोय और गुड़, और ये काली मिर्च। आपके पास साबुत काली मिर्च है तो उसको कूट लीजिए। मैंने काली मिर्च का पाउडर ले रखा है। और ये मैंने छोटा छोटा टुकड़ा काट के रख लिया है। चलिए आगे चाय में। पतीला में 2 कप इसमें पानी डाल दीजिए, क्योंकि हम इतना खौलाएंगे। 2 कप का 1 कप बनाएंगे हम। और इसमें सारे मटेरियल डाल देते हैं एक एक करके। तुलसी, काली मिर्च डालने के बाद सारा मटेरियल डालकर इसको हम अच्छा से चला लेते हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी, जब चाय उबल जाए अच्छे से, तो थोड़ी सी हम काला नमक डाल देते हैं। डालकर और अच्छा से इसको उबाल लेते हैं, जब तक कि एक कप चाय नहीं बन जाती। 2 कप का 1 कप नहीं बनता, तब तक हम इसको अच्छा से उबालते हैं। ये देखिए हमारा चाय अच्छा सा उबल गया है। इसमें डाला हुआ सारा मटेरियल अच्छा से पक गया है। 2 कप जो हमने पानी डाला था, अब 1 कप हो गया। ये हमारा चाय उबल गया। ये हमारा एंटीबायोटिक चाय है। ये चाय सारे बीमारियों से दूर रखता है। इसको पीने से बहुत फायदेमंद होता है। ये शरीर के लिए लाभदायक है। और खांसी, जुकाम, सर्दी बीच बीच में होता रहता है, वो पीने से ही खत्म हो जाता है। और जो मौसम बदलता है तब भी लोगों को सर्दी जुकाम होती है, तब भी इसको बना के पी सकते हैं। और जो ये शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाता है और सारे बीमारियों से दूर रखता है। ये चाय हमारा पक गया है। अब इसको हम छान लेते हैं। ये हमारा एंटीबायोटिक चाय